भुवनेश्वर प्रेस छकर सीरीज दुर्घटना अभियुक्त कोर्ट कार चालक अजब बयान हठात काश हेबारु कार उपरू नियंत्रण हराइथिबा कहिसंती चालक फल डिवाइडर डेई रास्ता कारटी रास्ता कड़े जाई पिटी हो जाइथिला। दुर्घटना 3 जनक मृत्यु होईछि। 2 जन घटनास्थल में मृत्युवरण करथिबा बेले एम्स चिकित्साधीन अवस्था आउ जनक मृत्यु घटिछि। गतकाली प्रेस छकरे द्रुत गति आसुवा एक कार गोटे ऑटो सह 3टी बाइक और गोटे स्कूटी को धक्का देइथिला। दुर्घटना पर कार ड्राइवर आत्मसमर्पण करथिला। ना मद पी सार सार चेक कले सब किसी ना आसुल काश है अंधकार होपर गोड़ गुड़ाक टे माने ये टाइप कम न करी एक्सीटर केमती कौन गोड़ पड़ स्पीड है भी जानी है मु देखिकी जहाँ सिचुएसन जानूची से कहली खास होगा जो अंधार होगा मुंडा किसी कम कलानी गोड़ गुड़ा कौटी कौन हो जानी पारे मु तो जानी काली आसिक अच्छी ना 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 पीएनी पीएनी देह खराब मेडिसिन खाऊली आंटीबायोटिक खाऊली खाली जाइली एयरपोर्ट छाड़ी आसवाई आसला पूरा पाखु पलि आसती अच्छी प्रेसक्रिप्शन सार मुझे मुझे जानी काश ना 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 सर ओडा सब किसी जानी कलिंग हस्पिटाल से माने 2 जन रिसीव डेड होते सेठी बाकी आउ 2 जन इंजर्ड थिले आउ जो 2 जन इंजर्ड से माने जने कैपिटल हॉस्पिटल जाइथिले आउ जन को अपोलो हॉस्पिटल मध्ये से जाइथिले टोटल 6 जन सेथिरे इंजर्ड थिले 2 जनकर डेथ हो जाइथिला इंस्टेंट आउ जो 4 जन थिले सेमानक मध्यरु काली रात्रि मध्ये आउ जनकर डेथ हो जाइछि तो टोटल 3 जनकर डेथ हो जाइछि आउ जने ऑटो ड्राइवर सी टिके सीरियस अछंती बाकी आउ 2 जन इंजर्ड नॉर्मल कंडीशन अछि ताका इन्वेस्टिगेशन कोन से निशा सक्त अवस्था नथले बा मद पि नथले काहे कि एक्सीडेंट काहे सर केला गाड़ी काहे कैंसिल हे गला जणा पडला। हाँ देखो आम पचरे जो से ड्राइवर को इंटरोगेशन कलु सी जानवा पाइली जे ताको 4-5 दिन है काश होता जोटा कि कंटिन्यूस काश ताको होता एवं से जितेबाला से एक्सीडेंट जस्ट पूर्वर ताको जोर काश से कंट्रोल करि पारि नाही एवं से जानी पारि नाही जहाँफल बोध जो एक्सीलेटर जोर दबी जाइए एक्सीडेंट होइछि।